Hello, guys. Welcome back again. Hope you all are doing well. आज मैं बहुत दिन के बाद कोई वीडियो अपलोड कर रही हूँ क्योंकि पिछले कुछ दिनों से थोड़ा ज़्यादा बिज़ी थी। कहाँ बिज़ी थी वो भी कुछ टाइम बाद बताऊँगी। और आज भी एक ट्रैवल वाली वीडियो अपलोड कर रही हूँ। एक्चुअली दिस समर्स हम लोग बहुत ज़्यादा घूमे हैं, बहुत जगह गए घूमने के लिए, जिसमें से कुछ वीडियोस मैंने अपलोड कर भी दी है और कुछ अभी बाकी हैं। उसी में से एक ये वीडियो है। ये है टोबरमरी की वीडियो। हम गए थे टोबरमरी। टोबरमरी एक बार पहले भी गए थे, बट टोबरमरी में हम घूमे नहीं थे क्योंकि हम टोबरमरी पहुँचे थे मैनीटोलिन से टोबरमरी रात में पहुँचे थे और स्टे हमारा वहाँ से 1.5-2 घंटे दूर था। तो फिर वापस से हम टोबरमरी नहीं आए घूमने, तो इसलिए हमने टोबरमरी का प्लान बनाया था। और टोबरमरी में हम लोग गए थे। हम रुके थे मिलर फैमिली कैंप में। बहुत ही अच्छी जगह थी रुकने के लिए। ये हमने एयरबीएनबी से बुक किया था और हम 6 लोग गए थे, 4 अडल्ट और 2 हमारे बच्चे। तो ये हमें 2 नाइट का पड़ा था $750 में। और क्या था, हम निकले थे फ्राइडे शाम को और वापस आए थे हम संडे रात को। तो 2 नाइट का स्टे था और 750 ठीक लगा हमें क्योंकि वो जगह बहुत ही सुंदर थी। जो जिस साइट पे हम रुके थे हमारे जस्ट पर्सनल ही बोलेंगे, लेक थी, बहुत ही सुंदर था। सो और हम वहाँ पे 2 दिन कहाँ घूमे हैं। एक तो फ्लावर पॉट आइलैंड गए थे और दूसरा हम लोग गए थे ग्रोटो। उसके लिए भी बुकिंग हमने वहीं जाके ही की थी, हमने पहले से कोई बुकिंग नहीं की थी। जो फ्लावर पॉट आइलैंड के लिए क्रूज़ बुक करना था, वो 2 क्रूज़ जाते हैं। हमने ब्लू हेरोन का किया था क्योंकि वो थोड़ा चीप पड़ता है। और हाँ, हम लास्ट टाइम में एकदम एंड में बुकिंग कर रहे थे तो टाइमिंग ज़्यादा नहीं बची थी। एक ही टाइमिंग स्लॉट दिख रहा था हमें 12 बजे का, हमने वही बुक कर लिया था। और नेक्स्ट डे जब हम ग्रोटो गए थे उसके लिए भी हमने बुकिंग वहीं जाके ही की थी। उसके लिए पार्किंग के लिए बुकिंग करनी पड़ती है, वो भी वहीं जाके मिल जाती है। ऐसा नहीं कि बहुत पहले से नहीं किया तो नहीं मिलेगी, मिल जाती है। ज़्यादा देर नहीं करते हैं, चलते हैं, वीडियो देखिए। और गाइस, हम लोग निकल चुके हैं टोबरमरी के लिए। आज है फ्राइडे और शाम के 5:30 बजे हैं और सारा काम निपटाने के बाद हम लोग निकल चुके हैं। वैसे तो टोबरमरी का रास्ता यहाँ से 3 घंटे का है, और बट हमें पहुँचते पहुँचते ऑलमोस्ट 10 बज गए थे क्योंकि हम बीच में थोड़ा रुकते रुकते गए थे और ऑलमोस्ट हम पहुँच ही रहे हैं। तब देखा मैंने। अच्छा, मिलर्स फैमिली कैंप। अच्छा, इनका ये कैंप वगैरह का काम करते हैं ये लोग। अच्छा, हाँ, ये क्या लिखा हुआ है? ये 128 ही लिखा हुआ है। रास्ता यही है। 128 ही लिखा हुआ है वो। हाँ, अच्छा, देखो देखो। दोस्तों, हम लोग पहुंच गए हैं और ये हमारी गाड़ी खड़ी है। ये है जहाँ हम रुके हैं। अभी तो अंदर अंदर का ठीक दिखेगा, बाहर से दिखेगा नहीं आपको ठीक। और ये देखो, इनको आते ही सुकून नहीं है, पहले इनको आग ही जलानी है, पहले आग ही जलानी है भाई। जैसे सोना, ये इनका गराज होगा। इधर ये सिटिंग एरिया है, ऐसे इधर ये बारबेक्यू है, ऐसे है। और अंदर चलते हैं। बाकी मैं दिन में एक बार कल सुबह फिर से बनाऊंगी वीडियो। अभी ये है डाइनिंग टेबल, किचन। ये हमारा सामान इतना फैल भी गया आते ही। सब फैल चुका है। इधर है वॉशरूम। और एक रूम ये है। दूसरा रूम ये है।
फिर हम लोग खाना वाना लेके बाहर ही बैठ गए और म्यूज़िक से ना थोड़ी देर हम लोग यहीं बैठे और फिर बाद में हम लोग सो गए। से हेलो। हेलो किसको बोलना है? कैमरे में बोलना है। हेलो। इसमें आ रहा है वीडियो अच्छी आ रही है? हाँ, पता चल रहा है। स्माइल प्लीज। He's enjoying so much. ये गाना बहुत पसंद आता है। Smile please. Nice. Say hi. ये है गाइस, रात में तो पता ही नहीं चला, अभी सुबह व्यू देखिए। वो रोड है, वहाँ से हम आए हैं और इस तरफ देखो, इस तरफ देखिए। हम रात में वहाँ नीचे हमने वहाँ नीचे फायर जलाई हुई थी, वहाँ बैठे थे। अब हमें पता ही नहीं था, ये तो पता था सामने पानी है, पर ये नहीं पता था यहाँ से ही पानी है। ऐसा लग रहा था सामने घास वास बढ़ी हुई है। गाइस, ये हमारे 2 चॉपर लगे हुए हैं, ये 2 चॉपर लगे हुए हैं हमारे। सब्जियां कट गई हैं पाव भाजी के लिए। ये हमारा पाव, और ये हम बना रहे हैं 1 पॉट पाव भाजी। सारी सब्जी वगैरह सब कुछ काट के डाल दिया। अब मैं सिर्फ इसमें नमक और मसाला डाल दूंगी, ये हो जाएगा। पूरा दही डाल दिया मैरिनेट करने के लिए। सो गाइस, हम शाम को बारबेक्यू करने वाले हैं, उसके लिए अभी से सब सब्जी ये सब रख देते हैं मैरिनेट करके फ्रिज में। शाम को हम आएंगे घूमने के और हम इसका बारबेक्यू करेंगे। आ जाओ देवी जी, ये हमारा नज़ारा। ये बाबू नीचे रखो, नीचे रख दो बेटा, बाबू प्लीज़ नीचे रख दो, हम लोग चलेंगे साथ में। वहीं नीचे रखो। आप शूज़ नहीं पहनोगे? ऐसे चलोगे? चलो ईशान नहीं। इसको धीरे धीरे नीचे रख के चला लो। लाओ मुझे दो। This place, yes. It likes uphill, na? Yes. डन। अब धीरे धीरे चलते हैं। पापा सुबह को वहाँ पर बैठाई। You want to try that? सुबह कुछ नहीं होता, मैंने पापा पे फुल स्पीड पे करा, कुछ नहीं होता। सो अंदर कुकिंग का काम वगैरह फिनिश करने के बाद हम लोग थोड़ी देर के लिए बाहर आ गए आसपास का एरिया एक्सप्लोर करने के लिए। और मौसम भी इतना अच्छा हो रखा था और आसपास ये एरिया था ही पूरा इतना खूबसूरत कि क्या ही बताऊं। इतना अच्छा लग रहा था यहाँ घूमते हुए, ऐसा लग रहा था कि कल नेक्स्ट डे तो हमें यहाँ से चेकआउट करना था। ऐसा लग रहा था कि यार थोड़ा और रुकना होता है यहाँ। बहुत ही खूबसूरत था सच में। ये बहुत प्यारी बनी है। सो गाइस, हम लोग निकल गए हैं, जा रहे हैं हम फ्लावर पॉट आइलैंड, है ना। उसके लिए क्रूज़ लेना है, फिर
वो फ्लावर पॉट आइलैंड छोड़ेगा। और अभी हम पीछे वीडियो नहीं बना पाए। हाँ, सारा हमने पाव भाजी बनाया, खाया, वो सब वीडियो बना ही नहीं पाए। फटाफट जल्दी से करके सामान पैक करके बस हम लोग गाड़ी में फटाफट बैठ गए। मैंने मेकअप भी यही गाड़ी में किया है, जो भी थोड़ा बहुत लगाया है। अभी हम कितने देर में बस पहुंचने वाले हैं। अच्छा, बस अभी हम 5-10 मिनट में पहुंचने वाले हैं। अरे वाह, वुडलैंड है यहाँ पे। In 500 meters, your destination. हाँ जी, आ जाओ, अंदर आ जाओ, अंदर ही आ जाओ। जहाँ पे आप अंदर किस तरफ? चलते रहो, वो वही ब्लू हेरोन वाले में। और ये पीछे यहाँ गाड़ी पार्क करने के बाद हम लोग बैठ गए बस में, जो बस हमें क्रूज़ तक छोड़ने वाली थी। इसमें ऑलमोस्ट 10 मिनट लगे हमें बस। और ये देखिए, बस में हम ही 6 लोग हैं सिर्फ, और कोई नहीं है, क्योंकि हम ऑलमोस्ट इतना लेट थे कि ये लास्ट बस बची थी क्रूज़ तक जाने के लिए। ऑलमोस्ट सारी बसेस जा चुकी थी, तो सारे पैसेंजर्स भी जा चुके थे, हम ही थे बस। देखो DJI का 360। इसी पे जाना है हमें। ईशान, हैट और जैकेट कोई बात नहीं, आ जाइए आप। बस में हाँ बेटा। और क्रूज़ के चलने के बाद ऑलमोस्ट 10 मिनट बाद ये यहाँ ले आए, जहाँ पे ये एक शिपरेक डूबा हुआ था, उसको दिखाने के लिए। तो ये पूरा एक बार में तो नहीं दिखता ये शिपरेक, जैसा मैंने यूट्यूब पे देखा हुआ था, बट उसके ऊपर से ये बोट जाती है, घूमती है, उसको दिखाती है पूरा। बट ये पूरा शिपरेक एक साथ नहीं दिखता, वो नीचे बड़ा सा है तो ब्रोकन वन दिखता है, हाँ कि हाँ कुछ डूबा हुआ है। बट आप जैसे दूर से देखेंगे पूरा एक शिपरेक, वो नहीं दिखता, वो नहीं पता चलता कि हाँ शिपरेक ही है। एक्सक्यूज मी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सही काम किया। हम पहुंच गए। अभी नहीं पहुंचे बेटा, यहाँ तो शिप दिखाने लगा। अभी नहीं पहुंचे बेटा, वो तो रहा। हम पहुंच गए। हम भी आ रहे हैं क्या? पकड़ के रखना है। ऐसे घूमे।
हेलो Hello, हेलो hello, phonies. अपना फोन ऐसे दूर मत करो कहीं जड़ाम हो गया तो। हेलो सुगु। हेलो। हाँ, ऐसे तो आपका फोन। बहुत ज़्यादा हवा चल रही थी, बहुत ही ज़्यादा, बट बहुत अच्छा लग रहा था। बहुत ही अलग एक्सपीरियंस था ये भी, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था इस क्रूज़ पे भी। हम पहले भी एक क्रूज़ पे और गए हैं, बट मुझे ये वाला ज़्यादा अच्छा लगा। और ऑलमोस्ट 45 मिनट के बाद ये सामने हमें फ्लावर पॉट आइलैंड दिखाई दे रहा है और बड़ा ही अच्छा लग रहा है। ऐसा हम भी करेंगे ना, पहुंच जाएंगे। पूरा खाने पीने के लिए अगर कुछ और To our right is the गैस पे walkway डलवानी है used by the गाड़ी। lighthouse keepers to tend to the light up on the bluff. The original wooden lighthouse was replaced in 1969. Turning. तो वो भी कर रहे हैं। Top right corner of the large flower pot, you will see the profile of a face. According to Ojibwe legend, the profile is of a warrior looking out over Georgian Bay. वाह कितना क्लियर, ओ माय गॉड। लोग तो मज़ा ले रहे हैं यार पानी में नहा नहा के। हम कुछ लाए ही नहीं है। गहरा है। गहरा है। ये था आइलैंड का स्टार्टिंग पॉइंट और यही पूरे आइलैंड पे यहीं पे वॉशरूम और पीने का पानी अवेलेबल था, आगे कहीं भी नहीं था। और आगे पूरा ट्रैकिंग है, पूरे आइलैंड की ऑलमोस्ट 4 किलोमीटर की ट्रैकिंग है। और फिर हम लोग भी चल दिए आगे और चलते चलते फिर हम लोग आगे पहुँचे। पहले एक स्मॉल फ्लावर पॉट आया था, उसकी वीडियो मैंने नहीं ली। फिर बिग बड़ा वाला फ्लावर पॉट आया था, फिर वो हमने देखा और बस उसके पास ही हम थोड़ी देर बैठे और वहीं थोड़ा रिलैक्स किया हमने। मुझे बनाना चाहिए, मुझे चिकन बनाना चाहिए। चुबू आए लड़के। टुकु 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 टु। सुगु पानी में गया, फिर उसे पानी में थोड़ी देर जाना था तो, और बट वो पानी में गया पर वो फिसल के गिर गया, उसके सारे कपड़े भीग गए। बट मैं हमेशा कहीं भी जाती हूँ तो इसका एक सेट कपड़ा मैं अपने साथ ज़रूर रखती हूँ। तो फिर हमने वो चेंज कर दिया, थोड़ी देर इसने मस्ती की पानी में। फिर हम लोग आगे चले गए। आगे थोड़ा और आगे जाने के बाद ये एक केव थी, हम लोग गए वहीं। इस केव के लिए थोड़ी सीढ़ियाँ चढ़ के जाना था ऊपर और हम लोग गए, हमने ऊपर से जाके देखा केव को, अच्छा था। चलो चलो। हम खतरनाक जगह पर हैं।
पानी भी इसको से तो बारिश हो रही है। Why this is called a big rock? यहाँ पे छोटे और बड़े रॉक क्यों होते हैं? पापा यहाँ पे छोटे और बड़े रॉक क्यों होते हैं? इतना क्रिस्टल क्लियर पानी, इतना सुंदर लग रहा था। पानी बहुत ही ठंडा था, बट ये पानी देखते ही ईशान ने तो बोला कि उसे जाना है नहाने। तो मैंने बोला ठीक है, तो ईशान नहाने चला गया। मेरा भी बड़ा मन हो रहा था यहाँ नहाने का, बट मेरे पास एक्स्ट्रा कपड़े नहीं थे तो मैं नहीं गई। बट बहुत ही सुंदर लग रहा था, बहुत ही सुंदर। क्यों किसी को परेशान कर रहा है? वो फिश है। नहीं, crayfish। मैं सच बता रही हूँ। क्या कर रहा है? क्या क्या बदतमीजी है ये? क्या सिखा रहे हैं? क्या सिखा रहे सर? तुम लोग जाना आपस में, मुझे कोई। फिर वो सब लोग, बाकी के लोग वहीं पे बैठे और मैं आगे गई। आगे तक जो लास्ट तक था मैं वहाँ तक गई देखने। बाकी लोगों का मन नहीं था, बट मुझे जाना था क्योंकि मुझे ऐसा लगता है मैं जब भी कहीं घूमने जाती हूँ तो मुझे सब कुछ देखना है। तो इसलिए मैं गई आगे तक और मैंने देखा वहाँ भी। और फिर उसके बाद मैं वापस गई उतना पीछे। फिर उसके बाद हम लोग गए जहाँ से हमें क्रूज़ ने छोड़ा था वहाँ पे वापस से, क्योंकि हमारा टाइम हो गया था। सो गाइज़, हम घूम घाम के वापस आ गए हैं और वापस आके अभी हमने बनाई चाय बनाई, पाव सेके। सुबह वाली भाजी रखी थी तो हमने पाव भाजी खाई, चाय पी और जो मैरिनेट करके गए थे उसको बारबेक्यू किया। तो यही था हमारा आज का डिनर। और फिर उसके बाद हमने बाहर आग जलाई और फिर हम लोग बैठे वहीं इंजॉय किया शाम थोड़ी। कहाँ पहुँच गए? सेलिना गोमेज है वो। इसका मैं कुछ नहीं कर सकता। इसका कुछ करो यार, तुम्हें पहले इसी का कुछ करना पड़ेगा। किसका? इसकी शादी होगी, ये स्पाइडरमैन शादी होगी, शादी करेंगे। हाँ बेटा, And my name is Fran Dinosaur। प्लान क्या कर रहा है? ये लाल पत्ते। थैंक यू। अब देखो, मैं दो पीछे बच्चों पीछे हो। शाउटिंग नहीं करना बच्चों को, तुम तो धीरे चिल्लाओ। बात नीचे कुछ आग तो नहीं लग जाएगी? नहीं, बस आग तो लगी हुई है। आग तो ऑलरेडी लगी हुई है। बच्चा ये जो चिल्ला रहा है, ये देखो, ये बदमाश बच्चा। हटो, चलो। आ रहा है ब्लू सा तो कलर आ रहा है शायद। ब्लू हो गया करेक्ट। ब्लू तो ऊपर भी है। ब्लू रेड येलो, मुझे 3 कलर दिख रहे हैं अभी तो। मुझे तो इधर
ब्लू सा दिख रहा है, उधर पर्पल सा दिख रहा है, ब्लू और ये ग्रीन ग्रीन सा। ब्लू तो ऊपर भी है। हाँ उधर ब्लू है। अब आया वाओ ईशान, दिस इज ग्रेट। अरे यार। सो गाइज़ ये था हमारा आज का दिन, जो कि बहुत ही मज़ेदार था, बहुत इन्जॉय किया हमने आज। और नेक्स्ट डे हम गए थे ग्रोटो, उसकी वीडियो भी मैं जल्दी ही अपलोड करूँगी। और अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए, जिससे कि मेरा मोटिवेशन बना रहे वीडियो डालने के लिए। और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।